ज्ञान दर्शन पब्लिक स्कूल जामा बाजार सिवान बिहार। आपसे बता दें क्लास यूकेजी के बच्चे हैं और आज हम पढ़ा रहे हैं इन लोग को सोशल स्टडी में कुछ ऐसा ही आउटी है और ये सब जो भी मीनिंग बोलेंगे इन लोग को लिखना है और आप लोग के समक्ष अगर बोल रहे हैं तो देखिएगा ये सब लिखिएगा और चेक भी कराएंगे इन सब का। देखिए वो इधर बैठी है, एगो इधर है लोग, इसमें माने बहुत सारे बच्चे हैं। तो पहल का आपको लिखना है स्पैरो, बर्ड्स का नाम है, साइंस नहीं कहेगा सोशल साइंस, बर्ड्स नेम बोला जाएगा। इसमें लिखना है स्पैरो। आप लोग को हो जाएगा तो बोलिएगा लोग। स्पैरो हो गया। दूसरा नंबर लिखिए ओस्ट्रिच, ओस्ट्रिच, ओस्ट्रिच। अच्छा, जो भी चीटिंग कर रहा है वो पिटाएगा। आगे लिखिए डॉल्फिन। ये सब लिख रहा है लो मीनिंग, सब देखेंगे, चेक कराएंगे आप लोग। डॉल्फिन हो गया। अब लिखिए पीकॉक, पीकॉक हो गया। आगे लिखिए डॉक, डॉक लिखिए डॉक, हाँ डॉक। 10 को हो जाएगा तो बोलिएगा लो। डॉक हो गया। अब लिखिए पैरोट, पैरोट, पैरोट हो गया। पढ़ा जल्दी जल्दी लिख रहा लो जी। किंग फिशर लिखिए, किंग फिशर, किंग फिशर, हाँ किंग फिशर हो गया बाबू। किंग फिशर हो गया। स्पैरो लिख लिया लो, पैरोट लिख लिया लो। आप लिखिए क्रो, क्रो लिखिए क्रो। वुड पीकर लिखिए, वुड पीकर, वुड पीकर, वुड पीकर पक्षी का नाम है, बर्ड्स का नाम। हो गया बाबू। अब ईमू लिखिए, ईमू। नहीं आ रहा तो हम क्या करें, आप लोग को लिखना है। ईमू हो गया, ईमू 10 हो गया। चलिए अब एक एक करके दिखाइएगा लो आप लोग, जिसका हो गया वो दिखाएंगे। आप लोग भी फ्रेंड्स देख लीजिए, इस बुक से पढ़ाए हुए हैं और इसमें सब चीज़ दिया है। ईमू, को, क्रो, डॉल्फिन, पिंगोन, ऑस्ट्रिच, हैन, क्रो, स्पैरो, आउल, पैरोट, कूक, डॉग, ये है, ये सब चीज़ मीनिंग है इन लोग को दिए हैं लिखने के लिए। अब देखिए इसमें से कौन कौन सही बना है। चलिए आप लोग दिखाइएगा, तो दिखाइए जल्दी जल्दी। इनका क्या नाम है आपका? अभिषेक सबसे पहले दिखाएं। देखिए अभिषेक का देखा जाए को वो सही है। अभिषेक आपका कौन सही है? स्पैरो सही है, ओस्ट्रिच सही है, डॉल्फिन सही है, पीकॉक सही है, डॉग सही है, पैरट सही है, किंग फिशर, किंग फिशर सही है, क्रो सही है। ये समझ नहीं आ रहा है क्या लिखे हैं। ईम्यू, ईम्यू भी सही है। 9 नंबर आप सही बनाए, देखें 9 नंबर। कौन नंबर सही है आपका? 10 में 9 नंबर। 10 में कितना? चलिए इनका 10 में 9 नंबर मिला है। और 2 नंबर 3 को चेक करेंगे जो पहले दिखा दे। ये देखिए इनका स्पैरो गलती है, ऑस्ट्रिच गलती है, डॉल्फिन गलती है, पीकॉक गलती है, डॉग गलती है, पैरट गलती है, किंग फिशर। एक एक करके अब देखो कितना भीड़ लगाए लो। हम 3 को तो चेक करेंगे, बस गलती है बाबू बहुत सारा।
आप देखिए जिसका हाथ में आ गया है उसका होगा। इधर आ गया है, इधर आ गया। फिर गंदा बच्चा आप लोग हैं सब कोई। आप देखते हैं इसका किसका है जी, किसका है। चलिए इनका है, इनका देखा जाए। एस्पायरो सही है, ओरिच का लिखे हैं। डॉल्फिन सही है, पिकॉक सही है, डॉग सही है, पैरट सही है, किंगफिशर सही है, क्रो सही है, वुडपिकर गलती है, इन्हें सही है। 10 में 8 नंबर। चलिए तो बाय बाय बोल दीजिए सबको ही, फिर चेक करेंगे। बाय बाय बोलिए। हमारा वीडियो को लाइक करें, फॉलो करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। बाय बाय।